हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू डेली होम रेमेडी चैनल। क्या आप जानते हैं कि जिस भी डेट पर हमारा जन्म होता है उस डेट से हम अपने बारे में बहुत कुछ जान सकते हैं। तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगी कि 7 डेट को पैदा होने वाले लोग कैसे होते हैं। अगर आपका जन्म 7 डेट को हुआ है तो ये वीडियो आपके लिए है, और अगर नहीं भी हुआ है तो हमारे चैनल पर आपको सभी डेट्स के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। जिन व्यक्तियों का जन्म किसी भी माह की 7 तारीख को हुआ है वे अंक 7 वाले होते हैं। इस अंक के स्वामी वरुण देव यानी जल के देवता हैं। जल मूल रूप से चंद्रमा से संबंधित है। इसी वजह से इस अंक के लोगों पर चंद्रमा का विशेष प्रभाव रहता है। अंक 7 वाले लोग स्वतंत्र विचारों वाले और आकर्षक व्यक्तित्व के धनी होते हैं। ये लोग किसी को भी बड़ी आसानी से प्रभावित कर लेते हैं। चंद्र से संबंधित होने के कारण मन से बड़े ही चंचल होते हैं। इन्हें मस्ती मजाक करना पसंद होता है। ये लोग अपने मित्रों का मनोरंजन हमेशा करते रहते हैं, सभी को खुश रखते हैं। अंक 7 वालों के लिए रविवार और सोमवार शुभ दिन होते हैं। इनके लिए 1, 2, 4, 7, 10, 11, 13, 16, 19, 20, 22, 25, 28, 29, 31 तारीखें शुभ फल देने वाली होती हैं। हरा, पीला, सफ़ेद, क्रीम और हल्के रंग लाभदायक हैं। इन्हें गहरे रंगों के उपयोग से बचना चाहिए। अंक 7 वालों को भगवान की विशेष कृपा प्रदान करने के लिए प्रतिदिन शिवलिंग पर जल चढ़ाना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें रेड एरो के नीचे डेली होम रेमेडी का बटन दबाकर। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। थैंक यू फ्रेंड्स।